अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू यूट्यूब चैनल। आज हम आए हुए हैं वीर अलाइनमेंट वाले के पास। ये हमारे दोस्त हैं अरसलान साहब, इनकी गाड़ी थोड़ा पीछे से ना आवाज़ कर रही थी, तो इसको ये चेक कराने के लिए आए आपको चेक कराते हैं। ये गाड़ी खड़ी हुई है, इसको चेक कर रहे हैं पीछे से। वालेकुम गाइस, वेलकम टू यूट्यूब चैनल। आज हम जो वीडियो बना रहे हैं, गाड़ी है, इसकी वीडियो आपको हमने पहले भी दिखाई थी। इसका पत्थर लगा है तो जंपर राड थोड़ा सा टेढ़ा हो गया, तो से दिखाते हैं आपको। ये होप मुझे मोबाइल तो नज़र नहीं आ रहा था, लेकिन नीचे नज़र आया होगा। ये इसका जंपर राड पत्थर लगने से टेढ़ा हो गया और एक आवाज़ बहुत ज़ोर से आ रही थी। जब भी गाड़ी पे पीछे दो बंदे बैठ जाएँ तो वो आवाज़ करती थी। अभी अलाइनमेंट वाले को चेक कराया हमने, तो उसने हमें बताया। पहले तो हम परेशान हो गए, सारा सामान निकाला, हर चीज़ बाहर निकाली, फिर गाड़ी चला के चेक की, लेकिन जो है गाड़ी फिर भी आवाज़ कर रही थी। तो 2-3 दिन की मुशक्क़त के बाद जो है हमें फॉल्ट इसका पता चल गया है कि पत्थर लगने की वजह से बैक एक जंपर राड है वो टेढ़ा हो गया, बेंड हो गया इस तरह करके। बिल्कुल स्ट्रेट होना चाहिए, जिसकी वजह से वो ऊपर जाके लगता है। तो बड़ी ज़ोर की आवाज़ आ रही है, ऐसा लगता था कोई चीज़ टूटी हुई है पीछे। लेकिन अभी इंशाल्लाह ये सही कर रहे हैं भाई, तो आपको साथ साथ दिखाते रहते हैं हम जो भी प्रोसेस होता है। टोटली 2 मिनट का काम था, लेकिन ये दर्द फ्री बना हुआ था। 2-4 दिनों से हमें ये नहीं इसका मतलब मिल रहा था कि क्या आखिर फॉल्ट क्या है। लेकिन फिर हम अलाइनमेंट वाले के पास गए, चेक किया तो पीछे ये जंपर रॉड टेढ़ा हुआ था। तो ये कोई 2 मिनट में सीख गया। चेक कराता हूँ। ये रॉड था तो बिल्कुल टेढ़ा हो गया था, ऊपर जाके लगा, देखना निशान भी पड़ा। अब ये सीधा हो गया, अब इसे चला के चेक करते हैं कि ये फर्दर जो है वो कितना टाइम चलता है, नहीं चलता। अगर ख़राब हुआ तो नहीं डलवा लेंगे। ये छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, ये ध्यान में रखनी चाहिए, पता नहीं होता लोगों को। इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। अब हम ड्राइव ले रहे हैं, हम चेक करते हैं कि आवाज़ आ रही है अभी दोबारा या नहीं आ रही। लेट्स सी। मैं बैक साइड पे बैठा हूँ और अरसलान साहब ड्राइव कर रहे हैं। अरसलान साहब थोड़ा ये खड्डों वाली साइड पे आप जाएं ना, चेक करते हैं इसके। जंप आती है तो हाँ, इस पे चेक करते हैं। छोटा सा फॉल्ट था लेकिन सर दर्द बना था। देखिए मैकेनिक हमारा दोस्त है, उसने पैसे भी नहीं लिए और जंपर रॉड जो है उसका सीधा कर दिया। बिल्कुल ऐसे। इस रॉड का बेसिकली नाम ही जंपर रॉड इसलिए रखा गया है कि जब गाड़ी जंप करती है तो ये दोनों टायरों को अंदर होने से सपोर्ट करता है। स्ट्रेट रॉड है, फ्रंट पे भी एक लगा होता है, एक बैक पे भी लगा होता है। अब ये गाड़ी आगे तो जंप नहीं होगी, आगे काफ़ी जंप मिल जाएंगे रोड ऐसे। नहीं आई अभी नहीं आई, देखें इतने में आ जाती नहीं है। है। हाँ, अभी अगले जंप पे भी मारते हैं। अभी भी नहीं आई। नहीं आई। अल्हम्दुलिल्लाह जी, आवाज़ ठीक हो चुकी है। देखिए छोटा सा फॉल्ट होता है और मैकेनिक इस चक्कर में लोगों से हज़ारों रुपया ठग लेते हैं। अगर हमें इल्म ना होता, हमने आए मैकेनिक से बात की। एक तो ये जानने वाला भी था, इसने ऐसा काम नहीं करना था क्योंकि 2013-14 से इससे काम करवा रहे हैं। फिर अलाइनमेंट वाले के पास गए, वहाँ पे हमें सारी पिक्चर सामने आ गई, आंखों से देख लिया कि जी रॉड टर्न हुआ हुआ है क्योंकि पत्थर पे लगी थी गाड़ी। उसके बाद की आवाज़ आना शुरू हुई थी। पिछला टायर पत्थर पे चढ़ गया था मेरी गाड़ी का और फिर वो जंपर रॉड पे आया था तो गाड़ी एक दफ़ा हिल गई थी पूरी। चलो चले, शुक्र है कि ये फॉल्ट रिजॉल्व हो गया है। फॉल्ट समझ में आ गया, हाँ, रिजॉल्व भी हो गया है। लेकिन कभी भी कोई भी आपकी गाड़ी में फॉल्ट आए ना, तो आपने ये नहीं करना कि बस जाके मैकेनिक को गाड़ी दे के और घर चले गए। मैं कभी भी इस तरह का काम नहीं करता। अपनी आंखों के सामने सारी तसल्ली करके, पहले खुद 2-3 दिन तसल्ली करें क्योंकि गाड़ियों में आवाज़ें निकलती रहती हैं। ऐसे ही है बिल्कुल। तो तसल्ली करके अलाइनमेंट वाले के पास मस्त जाएंगे। आज मैंने एक चीज़, हाँ, ये कि अलाइनमेंट वाला आगे फ्रंट और बैक और वो जो नीचे हिस्से वगैरह या बैक साइड मतलब नीचे वाला काम है ना, उसको आइडिया हो जाता है कि गाड़ी सारी क्लियर हो जाती है और देख के बता दी कि देखिए जंपर रॉड ठीक है। और दूसरा ये कि गाड़ी की सर्विस भी मस्त करानी चाहिए ताकि बंदे को खुद भी आइडिया हो जाता है। आप फ्रीक्वेंटली आप अगर गाड़ी की सर्विस भी कराओगे तो आप नीचे से भी अपनी गाड़ी चेक कर सकते हो कि कोई फॉल्ट वगैरह है, कोई रॉड वगैरह कोई टेढ़ी तो नहीं है। चले जी गाइस, फिर इंशाल्लाह होप हमारा एक्सपीरियंस जो है वो आपके साथ हमने शेयर किया, आपके काम आएगा।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक और शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज का ये एक्सपीरियंस आपके साथ हमारा कैसा है। ठीक दुआ है, में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। खुदा हाफिज़। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी।